हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका एक और नई कहानी में, जहां होगा मजा, मस्ती और वो भी एक जबरदस्त वीडियो गेम प्ले के साथ। मैं हूं आपकी दोस्त टून दीदी और मैं ले चलती हूं आपको कहानियों की एक रोमांचक दुनिया में, जहां हर मोड़ पर छुपी है एक नई बात, एक नया सरप्राइज। तो चलिए चलते हैं कहानी के इस नए सफर पर। शुरू करते हैं आज का एडवेंचर। घने जंगल की सुनहरी सुबह थी। पेड़ों के पत्तों पर ओस की बूंदें मोतियों की तरह चमक रही थी और दूर से बहती नदी की कलकल ध्वनि जंगल के माहौल को और भी खूबसूरत बना रही थी। इस जंगल का राजा था सम्राट शेर। उसकी दहाड़ से पूरा जंगल कांप उठता था। सभी जानवर उससे डरते थे, मगर उसका दिल उदार और दयालु था। उसी जंगल के एक कोने में रहता था एक छोटा सा चूहा, जिसका नाम था मिट्ठू। मिट्ठू चूहे का शरीर छोटा था, लेकिन उसका दिल बहुत बड़ा और दिमाग बहुत तेज था। वह हमेशा नई नई चीजें खोजने और सीखने की कोशिश करता रहता था। पहली मुलाकात। एक दिन की बात है। शेर अपने शिकार से थका हुआ एक बड़े पेड़ के नीचे सो रहा था। तभी मिट्ठू चूहा खेलते खेलते उसी शेर की आयाल बालों पर चढ़ गया। चूहे के छोटे छोटे पंजों से शेर की नींद टूट गई। उसने गुस्से में अपनी बड़ी सी पंजे से चूहे को दबोच लिया। अरे छोटे से जीव, तूने मेरी नींद क्यों खराब की? अब मैं तुझे खा जाऊंगा, शेर ने दहाड़ते हुए कहा। मिट्ठू डर तो गया, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। वह कांपते हुए बोला, महाराज, मुझे माफ कर दीजिए। मैं जानता हूं कि मैं बहुत छोटा हूं, मगर शायद एक दिन मैं भी आपकी मदद कर सकूं। शेर को यह सुनकर हंसी आ गई। उसने चूहे को छोड़ते हुए कहा, ठीक है छोटे, जा, तुझे आजाद करता हूं। लेकिन याद रखना, अगर कभी मौका आया तो अपनी बात साबित करना। उस दिन के बाद से मिट्ठू और शेर के बीच एक अजीब सी दोस्ती शुरू हो गई। संकट का समय। कुछ दिनों बाद जंगल में इंसान आए। उन्होंने जाल बिछाकर शेर को पकड़ लिया। शेर ने खूब संघर्ष किया, लेकिन जाल बहुत मजबूत था। शेर की दहाड़ सुनकर पूरा जंगल डर से छिप गया। लेकिन मिट्ठू ने शेर की दहाड़ को सुना और वह दौड़ता हुआ मौके पर पहुंच गया। महाराज, घबराइए मत, आपकी मदद मैं करूंगा। मिट्ठू ने अपने नुकीले दांतों से जाल को काटना शुरू कर दिया। धीरे धीरे उसने पूरा जाल काट दिया और शेर आजाद हो गया। शेर ने कृतज्ञता से कहा, छोटे दोस्त, आज तुमने मेरी जान बचाई। सचमुच, दोस्ती का आकार बड़ा या छोटा नहीं होता। जादुई मोड़। शेर और चूहे की दोस्ती अब गहरी हो चुकी थी। दोनों साथ में जंगल की रक्षा करने लगे। लेकिन एक दिन जंगल पर काले भेड़ियों का झुंड हमला करने आया। उनके पास एक जादुई पत्थर था, जिससे वे और भी शक्तिशाली हो जाते थे। पूरा जंगल डर के साए में आ गया। शेर ने भेड़ियों से लड़ने की कोशिश की, मगर उनकी ताकत जादू से कई गुना बढ़ चुकी थी। तभी मिट्ठू को एक विचार आया। मिट्ठू बोला, महाराज, हमें उनकी ताकत के स्रोत, उस जादुई पत्थर को नष्ट करना होगा। मैं इतना छोटा हूं कि आसानी से उनके ठिकाने में घुस सकता हूं। शेर ने मिट्ठू को हिम्मत दी और दोनों ने मिलकर योजना बनाई। चूहे की बहादुरी। रात का समय था। चुपचाप मिट्ठू दुश्मन के ठिकाने में घुस गया। वहां उसने देखा कि जादुई पत्थर एक बड़े से डिब्बे में रखा है। चारों ओर भेड़िए पहरा दे रहे थे। मिट्ठू ने अपनी चालाकी से उनके खाने में एक छोटा सा भ्रमक बीज डाल दिया, जिसे खाकर वे गहरी नींद में चले गए।
धीरे धीरे वह उस डिब्बे तक पहुंचा और अपने दांतों से उसे खोल दिया। पत्थर बाहर आते ही उसकी चमक तेज हो गई। मिट्ठू तुरंत उस पत्थर को उठाकर शेर के पास ले आया। शेर ने अपनी पूरी ताकत लगाकर उस पत्थर को नदी में फेंक दिया। पत्थर डूबते ही भेड़ियों का जादू खत्म हो गया। वे डरकर भाग खड़े हुए। जीत और सीख। पूरा जंगल खुशी से झूम उठा। सब जानवरों ने शेर और चूहे की दोस्ती की मिसाल दी। शेर ने मुस्कुराते हुए कहा, अगर मैं उस दिन तुम्हें नहीं छोड़ता तो शायद आज मेरा और पूरे जंगल का अंत हो जाता। तुम छोटे हो, लेकिन तुम्हारी हिम्मत और समझदारी ने हमें बचा लिया। मिट्ठू ने भी कहा, दोस्ती में बड़ा या छोटा कोई मायने नहीं रखता। असली ताकत एक दूसरे पर भरोसे में होती है। उस दिन से शेर और चूहा जंगल के असली रक्षक बन गए। दोनों की दोस्ती की गाथा दूर दूर तक मशहूर हो गई। मुख्य सीख। किसी की क्षमता को उसके आकार से मत आंको। सच्ची दोस्ती वही है जो संकट में साथ खड़ी रहे। साहस और बुद्धिमानी मिलकर बड़े से बड़े संकट को हराते हैं। तो बच्चों, कैसी लगी आपको ये कहानी? मजा आया ना? अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और कमेंट में लिखना कि आपको सबसे ज्यादा क्या अच्छा लगा। ऐसे ही और कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलूंगी आपको एक और नए गेम प्ले और एक नए एडवेंचर के साथ। तब तक के लिए अलविदा बच्चों। खुश रहो, मुस्कुराते रहो और सपने देखते रहो।